Dio 125 है स्कूटर एच स्मार्ट, जो कि 5670 किलोमीटर चला है गाड़ी। अभी गाड़ी में प्रॉब्लम यह है कि इसके गियर बॉक्स से आवाज़ आ रहा है। लीटर लीजिए। अभी जो है हमने इसका गियर पिनियन जो था वह चेंज कर दिया है, जिसमें कि इसका ये पिनियन चेंज हुआ है। और अभी गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाएंगे कि आवाज़ कैसा है इसका। वो आवाज़ अभी आपको हम थोड़ी देर में स्टार्ट करके दिखाते हैं, गाड़ी का व्हील कस करके। Dio 125, जिसका कि अभी गियर बॉक्स का पिनियन चेंज हुआ है। और अभी हम इसको स्टार्ट करके देखेंगे इसमें से आवाज़ है या नहीं है। अभी आप देख सकते हैं इसमें से जो आवाज़ था वो आवाज़ नहीं है। जो खरखर का आवाज़ था वो बिल्कुल गायब है। धीरे काम करिए, धीरे काम करो स्टार्ट। अभी इसमें से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रहा है। अभी इसमें से बिल्कुल भी आवाज़ नहीं है। अभी गाड़ी ओके है और पिनियन चेंज हो गया है।